छठा पॉइंट, जब हम बिना उबासी लिए बात नहीं कर सकते। कभी कभी ऐसा होता है कि हम बहुत थके हुए होते हैं या हमें आलस आ रहा होता है और हम उबासियाँ ले रहे होते हैं, लेकिन हम अपनी बात करना नहीं रोकते। बात हमें अपनी पूरी ख़त्म करनी है। मान लो अगर मैं ऐसे वीडियो ना तो मेरी बात आपके समझ में आएगी और ना ही मैं अच्छा दिखूंगा। इसीलिए जब भी हमें ऐसा लगे कि हम बिना उबासी लिए बात नहीं कर सकते, तो बेहतर यही है कि हम बात ना करें।